सर, आपका एंटी क्राइम न्यूज़ चैनल में पुनः स्वागत है। और आज क्या जानकारी दे रहे हैं अपने पूरे मूल निवासी समाज को, पूरे बहुजन समाज को? देखिए, हमारे रोजगार हाथ की दस्तकारी के थे। सैकड़ों साल से हमारे लोग चमड़े के उद्योग में थे। कोई अटैची बनाता था, कोई बेल्ट बनाता था, कोई जूते बनाता था, चप्पल बनाते थे, दूसरे जैकेट बनाते थे। सब तरह के काम में हमारे लोग, जो चमड़े का काम था मुख्य रूप से, वो सारा काम हमारे समाज के अपने दलित भाइयों में ही था। और मुख्यतः जो जाटव चमार है या इसकी विंग है, जी जैसे बैरबा है, जी जैसे मेघवाल है, जैसे बलई है, या दूसरे जो चमार की जो उपजातियाँ थी, वो सब लोग ज़्यादातर चमार चमड़े के उद्योग में लगे हुए थे। और चमड़े के लिए वो हाथ से सारा मैनुअल काम करते थे। और उस समय इस देश का व्यापार, चमड़े से संबंधित व्यापार सारा हमारे SC ST वर्ग के लोगों के पास ही था। ये किससे छुपा नहीं है। आज ये सारा काम बड़ी बड़ी फैक्ट्री, इंडस्ट्री ने ले लिया। और आज इसमें जो लोग घुसाए हैं वो सारे के सारे गुप्ता हैं, कोई गोयल है, कोई शर्मा है, कोई वर्मा है। जी इस तरह से जो हायर कास्ट जिनको बोलते हैं, जी उन लोगों ने ये सारा चमड़े का काम आज उनके हाथ में चला गया। जी स्वर्ण चाहे समाज, जैसे स्वर्ण, बाटा की कंपनी के मालिक शायद कोई बनिया हैं। तो सारा का सारा रोजगार धंधा जो हमारे लोग करते थे, वो सारा का सारा आजकल मशीन आ गई हैं। सारा ज़्यादातर काम मशीनों के द्वारा ही होने लगा है। और हमारे वो जो कारोबार थे, जो हाथ की दस्तकारी थी, जो हम जूती बनाने का काम करते थे, जो जूते बनाने का काम करते थे, या और चमड़े का जितना भी सामान काम होता था, वो सारा हमारे लोगों के हाथ में था। लेकिन आज वो सारा काम बंद हो गया है। और वो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में बड़े बड़े लोगों ने करना शुरू कर दिया है। और हमारे लोगों के धंधे छूट गए। उसके बाद हमारे समाज की बड़े दुख की बात यह है कि हमारे समाज के जो लोग थे, जो इन धंधों में थे, उन्होंने कोई नया रोजगार अपनाया नहीं। और आज हालत ये हो गई है कि हमारा समाज हैंड टू माउथ है। क्योंकि दूसरे रोजगार धंधों में हम गए नहीं, उतनी पूंजी भी हमारे पास नहीं थी, जिसकी वजह से हम लोग ऊंचे धंधों में चले जाते। इसके कारण हम लोग दूसरे व्यापार नहीं कर पाए। और चमड़े का जो काम था, जो आज हो रहा है, बड़ी बड़ी फैक्ट्री, आज किस किस तरह के जूते आ रहे हैं वो सब आपको मालूम है। किस किस तरह के दूसरे सामान बन के आ रहे हैं, ऑटोमेटिक सब बनते हैं मशीनों से। वो हम लोग, क्योंकि हमें ना तो कोई लोन देता था, तो वो कहता गारंटी लाओ, गारंटी भी नहीं होती। जब रहने को हमारे लोगों के पास मकान नहीं है तो गारंटी कहाँ से लाए। तो हम लोग हैंड टू माउथ हो गए। हालात आज इतने खराब हो गए हैं कि हम लोग नए बिजनेस में कोई अपना पैर नहीं रख सकते। लेकिन इससे बड़ी बात यह है, जो लोगों को समझनी चाहिए, कि प्रधानमंत्री ने बहुत सी योजनाएं घोषणा की है। और उन सभी योजनाओं में वो सामान्य वर्ग के लोग उसका लाभ उठा रहे हैं। मैं कंपैरिजन में बता देता हूँ कि जो शेड्यूल कास्ट के लिए, उत्थान के लिए जो योजनाएं बनी हैं, वो इतनी घटिया और भद्दी टाइप की हैं जिसका कि हम फायदा नहीं उठा सकते। आज भी हमारे लोग, यदि कोई भी हमारे लिए जो कारपोरेशन बनी है, चाहे वो NSFDC बनी हो, चाहे DSFDC बनी हो, चाहे वो सफाई कर्मचारी फाइनेंशियल कारपोरेशन बनी हो, चाहे जो भी बनी हो, इस तरह की जितनी कारपोरेशन जो बनी है हमारे लोगों के लिए कि ये हमें लोन देंगे, उन लोगों की आंखें ऐसी बंद है। और हमारी सरकार के जो मंत्रालय है, जो सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट जिसकी जिम्मेवारी है हमारे समाज का विकास करने की, वो आंखें बंद करके बैठी है। मेरा काफ़ी देर से, कितने वर्षों से इस पर काफ़ी टकराव चल रहा है, झगड़ा चल रहा है। और मैं इसकी शिकायतें लेकर के हर लेवल में इसको लड़ रहा हूँ। अभी जो
एक योजना बनी है केवल शेड्यूल कास्ट के लिए, उसका नाम है स्टैंड अप इंडिया। जी स्टैंड अप इंडिया ये योजना बनी है सरकार की तरफ से, लेकिन हमारे लोगों को इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं है। और जिन लोगों को मालूम है वो लोग इसका फायदा नहीं उठाते, और यह वो आगे किसी आदमी को बताते भी नहीं है कि ये स्टैंड अप इंडिया योजना केवल शेड्यूल कास्ट के लिए है। हर बैंक को कहा गया है कि एक आदमी को लोन देना, एक महिला को लोन देना, 2 आदमियों को लोन देना कंपलसरी है हर ब्रांच के लिए। हर बैंक ब्रांच कम से कम एक शेड्यूल कास्ट के आदमी को और एक महिला को लोन अवश्य देगी, ये सीधी है। और इसके लिए लोन के लिए कोई आय सीमा नहीं है। जो इसमें गारंटी देने की बात है, गारंटी भी हम लोग को नहीं देनी है। और इसके अंदर सब्सिडी मिलती है। जो भी आपका सिस्टम वहाँ लगेगा, जो भी आप वहाँ पैसा लगाएंगे प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर, उसका 25% सरकार एज ए सब्सिडी देती है। इंटरेस्ट भी बहुत कम है। जो बैंक का रिजर्व बैंक से उनको लोन मिलता है उसके ऊपर सिर्फ 3% बढ़ा करके वो लोग हमसे ले सकते हैं, कोई भी बैंक। इसलिए लोन भी सस्ता है, गारंटी भी नहीं है। गारंटी इस योजना के लिए सिड भी देती है। ये फाइनेंस डिपार्टमेंट, फाइनेंशियल सर्विसेज डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर, वो इस योजना को देख रहा है और सारे बैंकों पे ये नजर रखा है। इसमें हम लोगों को अपने पास से सिर्फ 10% हमें लगाना है। 25% जो सब्सिडी मिलेगी, जो मार्जिन मनी लोन की जरूरत होती है, हम लोग ले लेते थे, जो मिलता था वो मार्जिन मनी लोन बंद हो गया। लेकिन जो प्रधानमंत्री की ये योजना है, ऋण योजना, इसके लिए सब्सिडी 25% है। लेकिन वो 25% तभी मिलेगी, आपको मिल तो पहले ही जाएगी, वो बैंक के पास जमा रहेगी जबकि आप 3 साल तक बैंक का लोन चलाएंगे और उसको किस्त को भी टाइम से जमा करेंगे, तो वो 25% सब्सिडी आपको उसके मिलेगी। ये योजना जो है ये 10 लाख रुपए से लेकर के 1 करोड़ रुपए तक का लोन आप लेके कोई भी कारोबार इस धनराशि से कर सकते हैं। आप 60, 70, 80 लाख, 90 लाख रुपया आप लीजिए। आपको इस पे जो प्लांट एंड मशीनरी है उस पे 25% सब्सिडी मिलेगी, महिला को 35% मिलेगी, और रूरल एरिया में यदि वो लोन और बैंक ब्रांच है तो भी वो 35% मिलेगी। तो हम लोगों को इसका फायदा उठाना चाहिए, लेकिन हमारे लोगों को कुछ मालूम नहीं है जी। इंटरनेट पे सब चीज अवेलेबल है, हमारे लोग पढ़ते नहीं है, देखते नहीं है, और जो पढ़ते देखते हैं उनको कोई पता नहीं है, वो पढ़ के किसी को बताते नहीं है। तो इसलिए बड़ी कमजोरी है। हमारे नौजवान, करोड़ों नौजवान देश में बेकारी बेरोजगार घूम रहे हैं। हमें अपने समाज को बिजनेस की तरफ खींचना चाहिए, उनको कार्य करने चाहिए। यदि हम बिजनेस करेंगे तो हम नौकरी की तरफ भागने की बजाय बिजनेस की तरफ भागेंगे तो हमारी स्थिति ज्यादा होगी, अच्छी होगी। मैं खुद अपने आप को बता दूं, मैं खुद सर्विस में था 68 से 1979 तक मैं बिजनेस उसमें नौकरी में था, लेकिन मैंने खुद नौकरी छोड़ करके और मैं अपने बिजनेस में आया। आज थोड़ी अच्छी हालत है, 2 रोटी अच्छी खा रहे हैं, घर में कोई चिंता नहीं है। तो ये योजना है, इस स्टैंड अप इंडिया का जो स्कीम है इसका हम लोग को फायदा उठाना चाहिए। ये नेट पे अवेलेबल है, ये डालते एक साथ आपके पास आ जाएगा। ये आप इसको ये स्टैंड अप इंडिया है, ये आप इसको पढ़िए, समझिए। यदि कोई दिक्कत परेशानी आती है तो आप मुझे फोन कर सकते हैं, मेरा फोन नंबर भी आपको इसमें मिलेगा जी। तो मैं आपको ये बताना चाहता था कि मेरे समाज के आदमी इस कैसेट को पूरे देश में जितने ज्यादा से ज्यादा नौजवानों में भेज सकते हैं उतने भेज दीजिए और इसका फायदा उठाएं। या नहीं किसी को समझ में आता है तो मेरे को बात कर ले, मेरे को फोन कर ले।
एक प्रधानमंत्री की योजना है आत्म भारत, जी, आत्मनिर्भर भारत। भारत जी, ये आत्मनिर्भर भारत है, ये इसकी स्कीम है, ये 10 लाख रुपए तक की है। जी, इसमें भी 25% सब्सिडी है और सब्सिडी के साथ जो मार्जिन मनी लगनी है वो भी सरकार की तरफ से दी जाएगी। तो इसके साथ साथ ब्याज इसमें बहुत कम है, गारंटी कोई नहीं देनी है और इस स्कीम का लोग, हमारे समाज के लोग फायदा उठाएं। 10 लाख रुपए तक का कोई भी कारोबार छोटा बड़ा करना है, वो स्टैंड अप योजना का बड़ा कारोबार करने के लिए है और ये छोटा करने के लिए है। ये इसका फायदा उठा करके आत्मनिर्भर भारत का ये भी नेट के ऊपर मौजूद है, इसका फायदा आप उठाएं। जी। क्या ये आत्मनिर्भर भारत वाली स्कीम का फायदा जनरल लोग भी ले सकते हैं, सभी ले सकते हैं? ये स्कीम जनरल लोगों के लिए है। अच्छा, लेकिन जनरल लोगों का मतलब ये नहीं है कि उसमें हम नहीं आते, SC, हम ST लोग भी भी SC ले ST भी इसमें जा सकते हैं जी। और हम लोग भी लोन के लिए उसी तरह से अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से एक MSME, मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज के द्वारा स्कीम चलती है और इसको डील करता है NSIC, नेशनल स्केल स्मॉल इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट जी, इसका जी, करता है डील। जी। इसका नाम है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना। इसके लिए भी हम लोगों को लिए अप्लाई करना चाहिए। ये स्कीम भी 1 करोड़ रुपए तक की है। जी। इसमें हमें यदि 25 लाख रुपए तक का लोन हम लेते हैं तो 25 लाख रुपए तक के लोन में 25% सब्सिडी मिलती है। यदि 60 लाख रुपए का लोन लेंगे तो हमें 25% पे ही सब्सिडी, 25 लाख तक ही सब्सिडी मिलेगी। इसलिए प्रधानमंत्री रोजगार योजना का हमें फायदा उठाना चाहिए। हर बैंक को ये देनी है, काम करना है। प्रधानमंत्री जी की योजना कोई बैंक बना नहीं कर सकता, इसलिए हमारे सब आदमियों को बड़ा जागते रहना पड़ेगा और इस योजना के अंतर्गत हम लोग को लोन लेंगे। ये प्रधानमंत्री की योजना है, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम है, इसके अंतर्गत हमें लोन लेना चाहिए। इसको MSME इसको डील करता है। आप ये भी नेट के ऊपर यदि इसको निकालेंगे तो प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना मतलब प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम, ये है। इसका फायदा इसके उस पर डालिए नेट पे और ये निकलेगी। आपको इसका फायदा उठा करके कारोबार में अपना लगना चाहिए। जी सर, आवेदक कौन कौन हो सकते हैं? आवेदक कौन कौन हो सकते हैं? जो आदमी मान लो 0 लेवल से शुरुआत कर रहा है, क्या वो इन लोन का अधिकारी हो सकता है? लोन के लिए इसमें अपील? समाज का कोई भी आदमी हो जी, ये स्कीम सबके लिए है। चाहे वो बढ़िया हो, ब्राह्मण हो, चाहे दलित हो, SC ST हो, कोई भी हो, OBC हो, जी, सब जी। आदमियों के लिए है। आर्थिक स्थिति पे यदि उसका लेवल 0 है और वो काम कार्य क्षेत्र में निपुण है, व्यापार करना चाहता है, तो वो उसको आवेदन वो कर उसका सकता है। फायदा उठा सकता है और इसके अंतर्गत लोन ले सकता है। कोई किसी यदि प्रकार की किसी आदमी की दिक्कत आती है, बाधा लोन नहीं मिलता है, कोई भी बाधा आती है, इसको पढ़ने के बाद, अप्लाई करने के बाद वो मुझसे कांटेक्ट करे, मेरे फोन पे मुझे कांटेक्ट करे। यदि दिल्ली में है, क्योंकि मैं दिल्ली में बैठा हूँ, तो दिल्ली वाले कोई भी आदमी मेरे पास आ करके ये दोपहर 12 बजे से लेके रात को 10:30 बजे तक मेरे को कांटेक्ट करें। मैं उनको सारा इस बात को समझाऊंगा। और यदि कोई लोन बैंक नहीं दे रहा है या कोई अधिकारी इधर उधर की हाकी फाकी कर रहा है तो हम उसको भी सबक सिखाने का काम जी बिल्कुल, करेंगे और लोन दिलवाएंगे। अधिकारियों की आदत ये होती है सरल काम को मुश्किल बनाने की। इस- आप अपना ऐसा नंबर ही- भी प्लीज सर एक बार बोल देंगे? इसका दूसरा आप अपना मोबाइल नंबर? मेरा नंबर है 9810634677। जी मेरा नाम जय भगवान जाटव है। आप मेरे इस नंबर पर डायल करके मेरे से कभी भी बात कर सकते हैं। मैं 24 घंटे समाज के लिए हूँ और मैं समाज के लिए काम करता हूँ। आप कभी भी मेरे को कांटेक्ट करें, मैं बराबर आपकी मदद करने के लिए तैयार रहूंगा। साथियों, इसी तरह से मूल निवासी समाज के प्रमुख गार्जियन इस समय के लगभग कई वर्षों से, लगातार कई दशकों से काम कर रहे हैं। जय भगवान जाटव जी ने आपको अपना नंबर मेंशन किया है, ध्यान कीजिएगा। इसी तरह से स्टार्टअप इंडिया भी एक स्कीम है।
ये भी 10 लाख रुपए तक का लोन देते हैं। 10 लाख रुपए तक का लोन कोई भी, आप किसी तरह का कोई भी ज़्यादा भी दे सकते हैं, लेकिन 10 लाख रुपए की इसकी सीमा है। इसमें भी सब्सिडी है। जनरल लोग इसका फायदा उठा रहे हैं जी हर स्कीम का फायदा जनरल लोग उठा रहे हैं, सब्सिडी ले रहे जी। हैं और लेकर के बिजनेस कर रहे हैं। और हमारे लोग मूर्ख बने हुए हैं, बिल्कुल आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं है। अब किसी के घर घर जाकर के तो मैं समझा नहीं सकता। जी, बिल्कुल। मैं इस वीडियो के द्वारा, इस वीडियो के माध्यम से मैं सब लोगों को, अपने जो नौजवान भाई बहन हैं, उन सबके लिए मैं ये भेज रहा हूँ। इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों में प्रचार प्रसार करना आपका काम है जी। और इन योजनाओं का लाभ उठाना आपका काम जी। ये 10 लाख रुपए तक का इसमें ले 25% सब्सिडी ले, कोई गारंटी नहीं है, ये भी स्कीम है, लेकिन हमारे लोगों का नाम एक भी नहीं है, कोई आदमी जी, मैं जाता ही नहीं है। इसी मुद्दे पे 2 मिनट आपसे बात करना चाहूंगा जनाब। मैं ये जानना चाहता हूँ सर कि इन्होंने ये प्रक्रिया को, ठीक है, हमारे कुछ लोग वहां पहुंचते भी हैं, अपील भी करते हैं, लोगों के जूते घिस जाते हैं, लेकिन वो लोन पास नहीं होता। देखिए, वो लोन ऐसे ही मांगते हैं, वो किसी स्कीम के अंतर्गत मांगे ना, वो कहीं ना मुझे प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना के अंतर्गत पैसा चाहिए, जी वो योजना में पैसा देना पड़ेगा। जी। नहीं तो उस आदमी को जो बैंक में देख रहे हैं उनको नौकरी करनी भारी पड़ जाएगी कि प्रधानमंत्री की योजना को तुम पलीता लगा रहे हो। उनको हम पूछ सकते हैं कि क्या गवर्नमेंट के खिलाफ हो। ये लोग यदि कोई भी आदमी दलित को देने के लिए बना करेगा तो तब भी हम बात करेंगे। ये स्कीम सबके लिए है, लेकिन सरकार ने ये सामान्य वर्गों के लिए बनाई है। सामान्य वर्गों में यदि शुल्काश का आदमी लेता है, जैसे कि एक सीट मान लिया जनरल कैटेगरी की है, एमपी की सीट है या एमएलए की सीट है, उसमें शुल्काश का आदमी भी लड़ सकता है, उसमें कोई रोक टोक नहीं है। जनरल सीट हो फिर भी शुल्काश लड़ सकता है। ऐसे ये लोन का मामला है, चाहे ये जनरल कैटेगरी के लिए स्कीम बनी है, लेकिन हमारे शुल्काश के भाई बहन भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी इसका फायदा उठा सकते हैं। इसके लिए ये सारा स्कीम है। इसके साथ ही एक केंद्र सरकार ने एक बनाया है, एक शुल्काश हब है, नेशनल शुल्काश हब। ये नेशनल शुल्काश हब है, इसकी ये फाइल है। इसके अंतर्गत शुल्काश के आदमी जो भी बड़े बड़े टेंडर भरते हैं, जहाँ कहीं भी कोई भी बिजनेस कर रहा है, कोई ठेकेदारी कर रहा है या कोई भी काम कर रहा है, तो उसके लिए है ये स्कीम। ये हब बना है, उसके अंदर सिक्योरिटी जमा होती है। हर जगह पर कोई भी ठेका, कोई भी काम आप बिजनेस कोई करे कहीं जहाँ पर सिक्योरिटी मांगी जाती है, तो सिक्योरिटी जमा करने का काम ये नेशनल शुल्काश हब का है। मान लिया कोई काम ठेका लिया और उसमें कहा है कि भाई इसमें 4 लाख रुपए सिक्योरिटी जमा करिए, आप उसके साथ ड्राफ्ट जमा करिए या आरटीजीएस से करिए, तो आपको शुल्काश वाले आदमी को ये पैसा जो 4 लाख जमा करना है, ये आप नेशनल शुल्काश हब जो ओखला में, दिल्ली के ओखला में ये NSIC का दफ्तर है ओखला में, और ये सब जानते हैं कालका जी मंदिर के बिल्कुल सामने ये दफ्तर है। वहां आप जाइए, वहां बड़े अक्षरों में लिखा है नेशनल शुल्काश हब जी। तो उसमें वहां आप जाकर के आप उनको फॉर्म भरिए और आप बताइए कि आप कहाँ टेंडर भरना है। तो जो टेंडर की फीस है, वो टेंडर की फीस ये शुल्काश हब जमा करेगा। जो 4 लाख रुपए जमा करने हैं, तो ये 4 लाख रुपए ये शुल्काश हब जमा करेगा, आपके बदले का पैसा ये जमा करेगा जी। आप वहां जाकर के इसका फायदा उठा सकते हैं। और इसका लोगों को किसी को मालूम नहीं, पूरे देश में किसी को मालूम नहीं है, ये इसका फायदा उठा सकते हैं। इस तरह से अभी मैं आपको ये बातें बताई। इसके अलावा आप लोगों की इनकी हमारे डिपार्टमेंट जो हमारे विकास के लिए बना है, जो सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट है, सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट, जिसका काम है शुल्काश का डेवलपमेंट करना, वहाँ इतनी नाकामी है, इतनी हरामखोरी है, इतने गलत प्रचार है। उन्होंने क्या रखा है कि शुल्काश वाले की आमदनी 2.5 लाख रुपए सालाना होनी चाहिए, बताइए। और लोन ये 5 लाख उसकी सीमा है, आपको 5 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। ये बदमाशी नहीं तो क्या है जी। आप जनरल कैटेगरी का आदमी हैं तो वो
बिना किसी आय सीमा के, जी जी बिना किसी लोन के 1-1 करोड़ रुपए तक का लोन ले सकते हैं। लेकिन जब शेड्यूल कास्ट की बात आती है तो शेड्यूल कास्ट वालों ने आज तक अपनी स्कीम में अमेंडमेंट नहीं किया और हमारा यही झगड़ा चल रहा है। तो हम लोग उनसे ये पूछे हैं कि जब सामान्य वर्गों के लिए ये स्कीम है जिसमें शेड्यूल कास्ट भी जाके लोन ले सकता है, उसमें कोई रोक टोक नहीं है, तो हम लोग वहां जाए तो कोई आय सीमा नहीं है, लोन की 1 करोड़ तक सीमा है। आपने 5 लाख रुपए रखी है और 2.5 लाख रुपए की इनकम सालाना रखी है, तो बदतमीजी की हद होती है। इतनी बदतमीजी ये डिपार्टमेंट कर रहा है, सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट, और सुधार करने के लिए अपने में तैयार नहीं है। इस तरह से हमारे लोगों का भारी नुकसान हो रहा है और किसी तरह भी इससे साफ जाहिर होता है कि शेड्यूल कास्ट के लिए कट, इन लोगों को यही रहने दो, इन लोगों की ऐसी बार ये सब लगा करके इनको उठने दो। और सब्सिडी भी शेड्यूल कास्ट वाले डिपार्टमेंट जाएंगे तो 10,000 है। आप चाहे 4 लाख रुपए का लोन लो तो उस पर सब्सिडी 1 लाख रुपए मिलनी चाहिए, 25%। और शेड्यूल कास्ट वाले क्या देते हैं? 10,000। आप लोग 4 लाख का भी लोन ले रहे हैं तो भी 10,000 रुपये मिलेगी, 1 लाख रुपए सब्सिडी नहीं मिलेगी, आपको 10,000 मिलेगी। इसलिए हम लोगों को जो स्टार्टअप है, जो स्टैंडअप है, जो हमारी ये दूसरी योजना है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना है, आत्मनिर्भर भारत है, उसमें अप्लाई करके हमें लोन लेना चाहिए। तो हम लोगों को भी वही मिलेंगे फायदे जो जनरल कैटेगरी के लोगों को मिल रहे। तो हम लोगों को वहां जा करके इनका अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि जो शेड्यूल कास्ट के लिए ये कारपोरेशन बनाई हुई है ये सफेद हाथी है। NSFDC जो शेड्यूल कास्ट के लोन का देने का काम करते हैं, 30 साल पहले बनी है, 1990 में बनी है, 91 में बनी है, और आज तक 30 साल गुजर जाने के बाद भी वो 3,000 आदमियों को भी लोन नहीं दे सके, और उसमें 30 लाख रुपए भी लोन आज तक नहीं बांटा है। ये इससे बड़े शर्म की बात कुछ हो सकती है? मैंने सबको इतना, खुद मैं कह रहा हूं, मैंने इतना घटिया गंदा लेटर, गाली भरा हुआ लेटर इन सबको भेजा है। मुझे बुलाया, पूछा, मैं कहा ये तुम्हारी बदमाशी नहीं तो क्या है? यदि हम प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना में लोन ले तो हम लोग को आराम से लोन मिल जाता है 10 लाख का, कोई आय सीमा नहीं है। जनरल कैटेगरी के लिए आय सीमा नहीं है, तुमने हमारे लिए 2.5 लाख रुपए आय सीमा रखी है, तो इससे बड़ी और बदतमीजी क्या हो सकती है? दूसरी, ये जितनी भी योजनाएं हैं ये आत्मनिर्भर में कोई है नहीं और किसी योजना, और जो प्रधानमंत्री के यहाँ से योजना बनी है जो स्टैंडअप योजना है, 1 करोड़ तक का लोन ले सकते हैं, 10 लाख रुपए से लेके 1 करोड़ का लोन ले सकते, कोई आय सीमा नहीं है। वो केवल शेड्यूल कास्ट के लिए, वहां कोई आय सीमा नहीं। तो लोगों को ऐसे घुमा फिरा करके इस तरह का परेशान कर रखा है कि किसी की कुछ समझ में आता नहीं, और हमारे लोग आगे बढ़ने की कोशिश करते नहीं, इनको पढ़ते नहीं, पढ़ करके कुछ सीखने की कोशिश करते नहीं। इस तरह के हालात बने हुए हैं, शेड्यूल कास्ट को ये ऊपर उठने में रुकावट बनी हुई है। जबकि सरकार की तरफ से सामान्य वर्गों के लिए योजनाएं हैं, उनका लाभ हम ले सकते हैं, उसके लिए शेड्यूल कास्ट के लिए कोई रोक टोक नहीं है। शेड्यूल कास्ट के जो भी नौजवान भाई बहन है वो ले सकते हैं। इसके अलावा इन सबकी ट्रेनिंग देने के लिए एक डिपार्टमेंट बना हुआ है, वो भी ओखला में उसी जगह पर है, वहीं पर ट्रेनिंग होती है, और शेड्यूल कास्ट के लिए वो ट्रेनिंग का प्रावधान है। कोई भी मेरे साथी, कोई भी मेरे समाज के आदमी यदि 50 लड़के लड़कियां मिल करके कोई भी काम बिजनेस करना चाहें वो मुझे बताए, हम लोग ये नेशनल शेड्यूल कास्ट सबसे सारा पैसा फीस का वो देंगे, आपको सर्टिफिकेट देंगे, लोन की वो गारंटी करेंगे, लोन दिलवाएंगे बैंक से, आपको सर्टिफिकेट होगा तो लोन भी मिलेगा, हर बैंक आपको देगा, और ट्रेनिंग सर्टिफिकेट आपके पास होगा तो बैंक भी मना नहीं कर सकता। इसलिए मैं बार बार अपने समाज को हर कैसेट में थोड़ा बहुत चर्चा करता हूँ। आज मैंने ये सारा आपको बताया। अब ये लोन लेना और ये आगे बढ़ना ये हमारा काम है। यदि हमारा समाज लोन के लिए या आगे बिजनेस के लिए आगे नहीं बढ़ता तो कोई घर जाकर के बुला के लाएगा नहीं, हमें खुद जागना पड़ेगा। जो हमारे लोग लंबे लंबे भाषण देते हैं स्टेज पर चढ़ के, लंबे लंबे हाथ फेंक फेंक करके जो भाषण देते हैं, उनको चाहिए कि कुछ समाज का काम करे। और मैं आज ये देख रहा हूँ कि मेरे यहाँ ऑफिस में मुझे सब आदमी सैलरी पे रखने पड़ते हैं। कोई आदमी देश का ऐसा नहीं मिला
जो 2 घंटे भी समय समाज के लिए देने के लिए तैयार हो। ये लंबे लंबे भाषण दो या मीटिंग करो, साल 6 महीने में 2 साल में एक मीटिंग करो, चले जाओ, जी जी, उसके बाद हालात किसी को वहीं के याद वहीं। नहीं, जी हालत वहीं के वहीं है। इसमें मेरे को मैं समझता हूँ जो लोग हमारे समाज के अगुवा बनते हैं, जो भाषण देते हैं स्टेज पे चढ़ के, उन आदमी को काम करना चाहिए। जी ये जी, दिन भाषण दो चले जाओ, भाषण दे चले जाओ तो बहुत उससे देर से क्या हो रहा होगा? है। जी अभी तो आपको काम करना पड़ेगा, समाज को बताना पड़ेगा। यदि उनसे पूछता है तो कहते कुछ पता नहीं। अरे जो लोग एक्टिव हैं, सामाजिक आदमी हैं और समाज की दुहाई देते घूमते हैं, उन लोगों को तो स्टडी करके ये सब तैयारी करके, और लाखों संगठन बने हुए हैं। ये संगठन किस लिए बनाए हैं? जी जिनको जी, पता ही सामाजिक था विकास के लिए। समाज की